हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल आपका हेल्थ गुरु में स्वागत है। आज हम एक ऐसी टेक्निक के बारे में बात करने वाले हैं कि जिनके जरिए आप अपने शरीर के लंग के रिलेटेड यानी कि फेफड़े के संबंधित बहुत सारे रोगों से बचा सकते हो। और अगर आपके शरीर में यहाँ पर जो भी डिसीज बताता हूँ वह डिसीज है तो इनका इलाज भी कर सकते हो। तो यहाँ पर जब विंटर की शुरुआत होती है तब हमें अलग अलग बीमारियाँ होती है, जैसे कि वायरल फीवर, कोल्ड हो जाना, कफ हो जाना, साइनस की तकलीफ, टॉन्सिल की तकलीफ, अस्थमा का अटैक भी इस सीजन में हमें आता है। इनके साथ स्किन के रिलेटेड प्रॉब्लम भी शुरू हो जाते हैं, जैसे कि स्किन ड्राई हो जाना, स्किन में खुजली आना, सोरियासिस होना, इस तरीके से अलग अलग बीमारियां स्टार्ट हो जाती है। तो यहाँ पर जो टेक्निक आपको मैं बताने वाला हूँ वह टेक्निक का इस्तेमाल करके आप यह सभी बीमारियों से अपने शरीर को बचा सकते हो। और अगर इनमें से कोई भी बीमारी आपको हाल में है तो इनका इलाज भी यह टेक्निक का इस्तेमाल करके कर सकते हो। बहुत ही सिंपल टेक्निक है, सिर्फ आपको 5 या तो 10 मिनट का समय दिन में देना है यह टेक्निक के लिए, और बहुत सारे रोगों से आप अपने शरीर को बचा सकते हो। तो यहाँ पर जो हम टेक्निक के बारे में बात करने वाले हैं वह टेक्निक है एक्यूप्रेशर मेरिडियन मसाज। यहाँ पर हम लंग मेरिडियन का ट्रीटमेंट करने वाले हैं, यानी कि जो फेफड़े का मेरिडियन होता है इनको आपको क्लीन करना है, तो आपको यह अलग अलग बीमारियां नहीं हो सकती है। विंटर की जब शुरुआत होती है तब एक्यूप्रेशर साइंस के हिसाब से हमारी जो लंग का मेरिडियन होता है वहाँ पर सबसे ज़्यादा एनर्जी का फ्लो होता है। अगर इस समय पर हमारा जो लंग का मेरिडियन होता है वहाँ पर कोई गड़बड़ी है तो एनर्जी का फ्लो अच्छी तरीके से नहीं हो पाता है और हमें अलग अलग बीमारियाँ होती है। तो यहाँ पर जो टेक्निक हम सीखने वाले हैं वह टेक्निक से हम लंग मेरिडियन का प्रवाह जो होता है, एनर्जी का जो फ्लो होता है, उनको नॉर्मल बना सकते हैं। वहाँ पर एनर्जी अच्छी तरीके से फ्लो कर सकेगी तो हमें अलग अलग बीमारियां नहीं होगी, हमारी इम्यूनिटी पावर भी नॉर्मल रहेगा। तो यहाँ पर हम लंग मेरिडियन को ट्रीटमेंट करने वाले, फेफड़े का जो मेरिडियन होता है इनको क्लीन करने वाले। बहुत ही सिंपल टेक्निक है, बहुत ही आसानी से आप इनको सीख पाओगे और इनका इस्तेमाल कर पाओगे खुद पर या तो दूसरों को भी यह टेक्निक इजीली सिखा पाओगे। तो पहले जान लेते हैं कि मेरिडियन क्या होता है। जिस तरीके से हमारे शरीर में ब्लड को सर्कुलेट करने के लिए वेन्स और आर्टरीज होती है, उसी तरीके से एक्यूप्रेशर साइंस के हिसाब से हमारे शरीर में एनर्जी को फ्लो करने के लिए अलग अलग मेरिडियंस होते हैं और यह मेरिडियन के द्वारा एनर्जी हमारे शरीर के अलग अलग हिस्सों पर प्रवाहित होती रहती है। अगर यह मेरिडियन में कोई भी जगह पर गड़बड़ी आती है तो वहां पर अलग अलग प्रॉब्लम आना शुरू हो जाता है, वह हिस्से के संबंधित अलग अलग रोग हमारे शरीर में पैदा होते हैं। तो यहाँ पर मेरिडियन में एनर्जी का नॉर्मल फ्लो होना बहुत ही जरूरी होता है। तो यहाँ पर लंग मेरिडियन को मसाज देने के लिए पहले हमें मेरिडियन का रूट जानना है, फिर वह मेरिडियन के ऊपर अलग अलग जो एक्यूप्रेशर पॉइंट्स होते हैं उनका लोकेशन जानना है। यहाँ पर आपको कोई एग्जैक्ट मेरिडियन का रूट जानने की जरूरत नहीं है, या तो फिर एग्जैक्ट एक्यूप्रेशर का पॉइंट जानने की भी जरूरत नहीं है। सिर्फ आपको आइडिया होना चाहिए कि कहाँ पर यह मेरिडियन का रूट है, कहाँ पर एक्यूप्रेशर पॉइंट्स आते हैं। तो फिर हम जान लेते हैं मेरिडियन का रूट और इनके ऊपर आए हुए एक्यूप्रेशर पॉइंट्स। यहाँ पर हमारे जो फेफड़े होते हैं, लंग्स होते हैं, वह हमारे चेस्ट के अपर हिस्से में यहाँ पर होते हैं, लेफ्ट लंग और राइट लंग। यहाँ पर से चेस्ट के ऊपर की बाजू पर से हमारा जो कॉलर बोन होता है, इनके मिडल से एनर्जी शुरू होती है, लंग मेरिडियन की शुरुआत होती है। फिर इस तरीके से हाथ के आगे की साइड जाती है, फिर फोरआर्म के आगे की साइड जाती है, और जो हमारा थंब का नेल होता है, नेल का नीचे का कॉर्नर होता है, नीचे का और बाहर का कॉर्नर होता है, वहां पर यह मेरिडियन एंड होता है। फिर से जान लेते हैं जो हमारा चेस्ट का अपर भाग होता है,
कॉलर बोन के नीचे और मिडल पर से यह मेरिडियन स्टार्ट होता है। फिर हमारे हाथ के आगे से, एल्बो के आगे से, फोरआर्म के आगे से पास होकर हमारे थंब का जो बाहर का और नीचे का एंगल होता है, नाखून का एंगल होता है, वहां पर यह मेरिडियन एंड होता है। तो यह रूट को हमें मसाज देना है। इनसे पहले हम जान लेते हैं कि कौन कौन से एक्यूप्रेशर पॉइंट्स आते हैं यह मेरिडियन के ऊपर। यहाँ पर 11 एक्यूप्रेशर पॉइंट्स होते हैं लंग मेरिडियन के ऊपर। इसमें जहाँ पर से यह मेरिडियन स्टार्ट होता है वहाँ पर 2 एक्यूप्रेशर पॉइंट होते हैं। यहाँ पर हमारे जो आर्म होता है, आर्म के ऊपर यहाँ पर मिडल पर 2 पॉइंट होते हैं। जो एल्बो की यह क्रीज होती है, क्रीज का मिडल पॉइंट से थोड़ा सा बाहर यहाँ पर एक पॉइंट होता है। जो हमारा फोरआर्म होता है, फोरआर्म के मिडल पर एक पॉइंट होता है। हमारी जो रिस्ट लाइन होती है, यह रिस्ट लाइन के थोड़ा सा ऊपर और बाहर के जो एंगल होता है, बाहर का जो एंड होता है, वहां पर इस तरीके से 3 पॉइंट होते हैं। जो हमारा थंब का एरिया होता है, जहां पर ऊपर की रेड और वाइट स्किन एक दूसरे से मिलती है, वहां पर एक पॉइंट होता है। और जहां पर मेरिडियन एंड होता है वहां पर एक पॉइंट होता है। इस तरीके से कुल मिलाकर 11 पॉइंट होते हैं। फिर से जान लेते हैं, जहां से मेरिडियन स्टार्ट होता है वहां पर 2 पॉइंट होते हैं। हमारा आर्म होता है, इनके मिडल पर 2 पॉइंट होते हैं। एल्बो का मिडल पॉइंट से थोड़ा सा बाहर यहाँ पर एक पॉइंट होता है। हमारे फोरआर्म पर एक पॉइंट होता है मिडल पर। जो हमारी रिस्ट की क्रीज होती है, वहां का जो थंब साइड का एंड होता है, यहाँ से ऊपर की साइड 3 पॉइंट होते हैं। जहां पर हमारा थंब होता है यहाँ पर एक पॉइंट होता है मिडल पर। फिर हमारा जो नाखून का एंड होता है वहां पर एक पॉइंट होता है जहां पर मेरिडियन एंड होता है। इस तरीके से यह 11 पॉइंट होते हैं। यह सभी 11 पॉइंट को भी हमें ट्रीटमेंट देनी है। तो फिर जान लेते हैं कि किस तरीके से आपको एक्यूप्रेशर मेरिडियन मसाज टेक्निक का इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पर पहले आपको जो मेरिडियन होता है इनको मसाज देना है। तो जहाँ से मेरिडियन स्टार्ट होता है वहाँ से लेकर जहाँ पर एंड होता है उस डायरेक्शन में आपको मसाज करना है। डायरेक्शन खास आपको ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पर से आपको इस तरीके से स्टार्ट करके जहाँ पर मेरिडियन जाता है उस लाइन पर आपको हाथ को इस तरीके से घुमाना है। 10 से 15 बार इस तरीके से आपको करना है। इसे आप 10 से 15 बार करिए। जब भी आप यह टेक्निक कर रहे होते तब आपको आंखें बंद रखनी है और हल्के हल्के ब्रीथ लेना है। ब्रीथ पर फोकस रखना है, क्योंकि लंग मेरिडियन में ब्रीदिंग का काफ़ी रोल होता है। अगर आप डीप ब्रीदिंग करते हो तो आपकी जो लंग की एनर्जी होती है वह अच्छी तरीके से फ्लो होती रहती है। तो इस तरीके से आपको 15 बार करना है। इनके बाद आपको हर एक एक्यूप्रेशर पॉइंट पर टैपिंग करना है। तो यहाँ पर जो 2 पॉइंट थे वहाँ पर इस तरीके से आप टैपिंग करिए। ऐसे 10 से 15 बार टैपिंग करना है। फिर जो आर्म पर 2 पॉइंट थे वहां पर इस तरीके से 10 से 15 बार टैपिंग करिए। एल्बो की क्रीज पर जो पॉइंट था वहां पर इस तरीके से 10 से 15 बार टैपिंग करिए। फोरआर्म के पॉइंट पर 10 से 15 बार टैपिंग करिए। जहां पर रिस्ट के लाइन के ऊपर 3 पॉइंट थे वहां पर इस तरीके से टैपिंग करिए। हमारा जो थंब का नीचे का एरिया था वहां पर एक पॉइंट था, इनको आप इस तरीके से मिडिल फिंगर का जो टिप होता है इनसे टैपिंग कर सकते हो इस तरीके से। फिर जहां पर मेरिडियन एंड होता है वह लास्ट पॉइंट पर आप इस तरीके से मिडिल फिंगर का टिप का इस्तेमाल करके टैपिंग करिए। फिर से ध्यान लेते हैं, जहां पर शुरुआत होती है मेरिडियन की वहां पर 2 पॉइंट है, इनको इस तरीके से टैपिंग करिए। फिर आर्म के ऊपर, फिर हमारा एल्बो के ऊपर, फोरआर्म के ऊपर, रिस्ट के ऊपर, यहाँ पर 3 पॉइंट थे वहां पर आप टैपिंग करिए। फिर थंब के नीचे के पॉइंट पर और हमारे थंब के पॉइंट पर इस तरीके से टैपिंग करिए। इनके बाद वापस से आपको मेरिडियन को मसाज देना है। यहाँ से स्टार्ट करके हमारे जो थंब का नाखून था वहाँ तक आपको 10 से 15 बार इस तरीके से मेरिडियन को मसाज देना है। तो इतनी सिंपल टेक्निक है। यह टेक्निक का इस्तेमाल करके आप जो लंग मेरिडियन में एनर्जी का फ्लो अच्छी तरीके से होता है उनको नॉर्मल बना सकते हो और बहुत सारी बीमारियों से अपने शरीर को बचा सकते हो। यहाँ पर सिर्फ 5 से 6 मिनट में एक साइड आपकी ख़त्म हो जाएगी
उसी तरीके से आपको दूसरी साइड का जो लंग मेरिडियन होता है उनको भी ट्रीटमेंट देना है, मेरिडियन को मसाज देना है, हर एक पॉइंट पर टैपिंग करना है। तो इस टेक्निक का आप इस्तेमाल करिए और विंटर की जब शुरुआत होती है तब खास यह टेक्निक करिए और कोल्ड कफ जैसी बीमारियों से अपने शरीर को बचाइए। स्किन के रिलेटेड जो भी बीमारी होती है इनसे भी आप अपने शरीर को बचा सकते हो। तो हमें कमेंट में जरूर लिख के बताएं कि यह टेक्निक का आपको क्या फायदा हुआ है। तो आशा रखता हूं कि आपको हमारी ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो यह वीडियो को लाइक जरूर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि सभी को हेल्प मिल पाए। ऐसी अच्छी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।